श्रीभगवानुवाच इदं शरीरं कौन्तेय क्षेत्रमित्यभिधीयते एतद्यो वेत्ति तं प्राहुः क्षेत्रज्ञ इति तद्विदः क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्र क्षेत्रेषु भारत क्षेत्रक्षेत्रज्ञयोज्ञानम् यत्तज्ज्ञानं मतं मम तत् क्षेत्रं यच्च यादृक् च यद्विकारि यतश्च यत् स च यो यत्प्रभावश्च तत्समासेन मे शृणु तत्क्षेत्रं यच्च यादृक् च यद्विकारि यतश्च यत् स च यो यत्प्रभावश्च तत्समासेन मे शृणु महाभूतान्यहङ्कारः बुद्धिरव्यक्तमेव च इन्द्रियाणि दशैकं च पञ्चचेन्द्रियगोचराः महाभूतान्यहङ्कारः विसर्ग बुद्धिरव्यक्तमेव च इन्द्रियाणि दशैकं च पञ्चचेन्द्रियगोचराः सुखं दुःखं संघातश्चेतनाधृतिः इच्छाद्वेषः सुखं दुःखं
సంఘాతశ్చేతనాధృతిః ఏతక్షేత్రం సమాసేన సవికారముదాహృతం ఏతక్షేత్రం సమాసేన సవికారముదాహృతం. ఇదం శరీరమిత్యాది శ్లోకోపదిష్టస్య క్షేత్రాధ్యాయార్థస్య సంగ్రహశ్లోకః అయం ఉపన్యస్యతే తత్క్షేత్రం యచ్చ ఇత్యాది వ్యాచిఖ్యాసితస్య హి అర్థస్య సంగ్రహోపన్యాసో న్యాయ్యః ఇతి. యత్ నిర్దిష్టం ఇదం శరీరమితి తత్ తత్ శబ్దేన పరామృశతి. యత్ చ ఇదం నిర్దిష్టం క్షేత్రం తత్ యాదృక్ యాదృశం స్వకీయైహి ధర్మైహి చ శబ్దః సముచ్చయార్థః. యద్ వికారి యో వికారః అస్య తద్ యద్ వికారి యతో యస్మాత్ చ యత్ కార్యం ఉత్పద్యతే ఇది వాక్యశేషః. స చ యః క్షేత్రజ్ఞః నిర్దిష్టః సః యత్ ప్రభావః యే ప్రభావాః ఉపాధికృతాః శక్తయః యస్య సః యత్ ప్రభావశ్చ తత్ క్షేత్ర క్షేత్రజ్ఞయోః యాథాత్మ్యం యథా విశేషితం సమాసేన సంక్షేపేణ మే మమ వాక్యతః శృణు శ్రుత్వా అవధారయ ఇతి ఇత్యర్థః. తచ్చ క్షేత్ర క్షేత్రజ్ఞయోః యాథాత్మ్యం వివక్షితం స్తౌతి శ్రోత్రీబుద్ధి ప్రరోచనార్థ ప్రరోచనార్థం. ఋషిభిః వశిష్ఠాదిభిః బహుధా బహుప్రకారం గీతం కథితం ఛందోభిః ఛందాంసి రిగాదీని తైః ఛందోభిః వివిధైః నానాప్రకారైః పృథక్ వివేకతో గీతం కించ బ్రహ్మసూత్రపదైః చ ఏవ బ్రహ్మణః సూచకాని వాక్యాని బ్రహ్మసూత్రాణి తైః పద్యతే గమ్యతే జ్ఞాయతే బ్రహ్మ ఇతి. తాని పదాని ఉచ్యంతే తైః ఏవ చ క్షేత్ర క్షేత్రజ్ఞయోః యాథాత్మ్యం గీతం ఇతి అనువర్తతే. ఆత్మేత్యేవోపాసీత్ ఇత్యాదిభిః హి బ్రహ్మసూత్రపదైః ఆత్మా జ్ఞాయతే. హేతుమద్భిః యుక్తియుక్తైః వినిశ్చితైః న సంశయరూపైః నిశ్చితప్రత్యయోపాదకైః నిశ్చిత ప్రత్యయోత్పాదకైః ఇత్యర్థః. స్తుత్యా అభిముఖీభూతాయ అర్జునాయ ఆహ. మహాభూతాని మహాంతి చ తాని సర్వ వికార వ్యాపకత్వాత్ భూతాని చ సూక్ష్మాణి స్థూలాని తు ఇంద్రియ గోచర శబ్దేన అభిధాయిష్యంతే. అహంకారః మహాభూతకారణ
அகம் பிரத்ய லக்ஷண அகங்கார காரணம் புத்தி அத்யவசாய லக்ஷண தத் காரணம் அவ்யக்தமேவ ச ந அவ்யக்தம் ந வ்யக்தம் அவ்யக்தம் அவ்யாக்ருதம் ஈஸ்வர சக்தி மம மாயா துரத்யயா இதி உக்தம். ஏவ சப்த பிரகிருதி அவதாரணார்த்தம் ஏதாவதி ஏவ அஷ்டதா பின்னா பிரகிருதி பிரகிருதி ச சப்த பேத சமுச்சய அர்த்த. இந்திரியாணி தச ஸ்ரோத்ராதீனி பஞ்ச புத்தி உத்பாதகத்வாத் புத்தீந்திரியாணி வாக் பாண்யாதீனி பஞ்ச கர்ம நிர்வர்த்தகத்வாத் கர்மேந்திரியாணி இத்தானி தச ஏகம் ச கிம் தத் மனஹ ஏகாதசம் சங்கல்பாத்யாத்மகம் பஞ்சச இந்திரிய கோச்சராஹ சப்தாதயோ விஷயாஹ தானி ஏதானி சாங்க்யாஹ சதுர்விம்சதி தத்வானி ஆசக்ஷதே. அத இதானீம் ஆத்மகுணாஹ இதி யான் ஆசக்ஷதே வைசேஷிகாஹ தே அபி க்ஷேத்ரதர்மாஹ ஏவ ந து க்ஷேத்ரஜ்ஞஸ்ய இத்யாஹ பகவான். இச்சா யஜ்ஜாத்தியம் சுகஹேதுமர்த்தம் உபலப்தவான் பூர்வம் புனஹ தஜ்ஜாத்தியம் உபலபமான தம் ஆதாத்தும் இச்சதி சுகஹேது இதி சா இயம் இச்சா அந்தக்கரண தர்மோ கேயத்வாத் க்ஷேத்ரம் ததா த்வேஷ யஜ்ஜாத்தியம் அர்த்தம் துக்கஹேதுத்வேன அனுபூதவான் புனஹ தஜ்ஜாத்தியம் உபலபமான தம் த்வேஷ்டிஹி ச அயம் த்வேஷோ கேயத்வாத் க்ஷேத்ரம் ஏவ ததா சுகம் அனுகூலம் பிரசன்னம் சத்வாத்மகம் கேயத்வாத் கேயத்வாத் க்ஷேத்ரம் ஏவ துக்கம் பிரதிகூலாத்மகம் கேயத்வாத் ததபி க்ஷேத்ரம் சங்காத. இஸ்கோ அண்டர்லைன் கர் லெனா சங்காத தேஹேந்திரியாணாம் சங்கதிஹி தேகேந்திரியாணாம் சங்கதிஹி தஸ்யாம் அபிவ்யக்தா தஸ்யாம் அபிவ்யக்தா அந்தக்கரண விருத்தி விசேஷ அந்தக்கரண விருத்தி படுகிற சங்காத தஸ்யாம் அபிவ்யக்தா. பஸ் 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 ஜித்னா படாதா உத்தன சங்காதோ தேஹேந்திரியாணாம் சங்கதிஹி தஸ்யாம் அபிவ்யக்தா அந்தக்கரண விருத்திஹி தப் தப்தே இவ லோஹபிண்டே அக்னிஹி ஆத்ம சைதன்யா பாசரஸ வித்தா சேதனா சா சாச்ச க்ஷேத்ரம் ஜேயத்வாத் த்ருதிஹி யயா அவசாத ப்ராப்தானி தேஹேந்திரியாணி த்ரியந்தே சாச்ச ஜேயத்வாத் க்ஷேத்ரம் சர்வாந்தக்கரணதர்மோபலக்ஷணார்த்தம் இச்சாதி கிரகணம் யதுக்தம் தருபசங்கரதி சர்வாந்தக்கரணதர்மோபலக்ஷணார்த்தம் இச்சாதி கிரகணம் யதுக்தம் தருபசங்கரதி ஏதக் க்ஷேத்ரம் சமாசேன சவிகாரம்
सह विकारेण महदादिना उदाहृतम उक्तम। यस्य क्षेत्र भेद जातस्य संगति ही इदं शरीरं क्षेत्रमिति उक्तम तत् क्षेत्रं व्याख्यातम् महाभूतादि भेद भिन्नम् धृत्यन्तम्। सो क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत क्षेत्रक्षेत्रज्ञयोर्ज्ञानं यत् तज्ज्ञानं क्षेत्रक्षेत्रज्ञयोर्ज्ञानं यत् तज्ज्ञानं मतं मम। सो भगवान का ये कहना है 13वें अध्याय में कि ज्ञान के दो विषय हैं, क्षेत्र क्षेत्रज्ञयो हो, षष्ठी दो वचन, क्षेत्र का ज्ञान और क्षेत्रज्ञ का ज्ञान। इन दोनों पदार्थों का ठीक से यदि ज्ञान हो जाए तो मेरा मत है कि यही ज्ञान है। क्षेत्र क्षेत्रज्ञयो हो ज्ञानम यत् यत् तज ज्ञानम मतम मम। तो देखो इतनी बड़ी बात कही गई संक्षेप में पहले और दूसरे श्लोक में, इन दोनों के बारे में भगवान ने संकेत कर दिया। और यदि विशिष्ट अधिकारी होगा तो इन दो श्लोकों पर तो मनन करने की पर्याप्त पर्याप्त सामग्री उसके पास है। सीधा लक्षण है इदम क्षेत्रम, इदम शरीरम कौन्तेय क्षेत्रम इति अभिधीयते। यह जो शरीर है इसमें शरीर प्रधान नहीं है बल्कि इदम प्रधान है। इदंता क्रांत इदम धर्म विशिष्ट दृश्यत्व धर्म विशिष्ट ज्ञेयत्व धर्म विशिष्ट। जहां तक ज्ञेयत्व है वहां तक क्षेत्र है, जहां तक दृश्यत्व है वहां तक क्षेत्र है। ये व्याप्ति बना सकते हैं, यत्र यत्र ज्ञेयत्वम तत् क्षेत्रम, बस ये लक्षण लेके चलें। इसी को फिर सांख्य दर्शन में और वेदांत दर्शन में भी दृष्टा दृश्य विवेक के रूप में विस्तार किया गया। जो दृश्य है और जो दृष्टा है, अगर आप इस दृष्टि से अध्ययन करें तो क्षेत्र क्षेत्रज्ञयो हो ज्ञानम का अर्थ क्या निकलेगा? हाँ हाँ ठीक है, दृष्टा दृश्य का ज्ञान ही ज्ञान है, बस एक वन अर्थ, दृश्य और दृष्टा का ज्ञान अथवा दृष्टा और दृश्य का जो ज्ञान है वही वास्तव में ज्ञान है। क्षेत्र क्षेत्रज्ञयो हो ज्ञानम यत् तज ज्ञानम इति मम मतम। आप सोचो दृश्य विवेक जो ग्रंथ आपने पढ़ा उसकी महिमा कितनी हो गई, है ना? वो तो 13वां अध्याय जो है मानो 13वें अध्याय की वो व्याख्या है। मूल प्रमाण तो भगवत वचन है। तो नारायणेन स्वयं
आर्थाय प्रतिबोधिताम भगवता। भगवत वचन है, भगवता नारायणेन, तो प्रमाण वचन तो यही है। उस प्रमाण का फिर जो हमारे बाद के आचार्य हैं उन लोगों ने विवरण किया, उसकी व्याख्या की, तो ऐसा ग्रंथ बन गया दृक् दृश्य विवेक। हम यहाँ तो भगवान बोलते हैं ज्ञान, इसी को बोलते हैं। दो ही चीज के विषय में आदमी को, किसी भी जिज्ञासु को, किसी भी मुमुक्षु को ठीक ठीक ज्ञान हो जाए, बस हो गया। क्षेत्र क्षेत्रज्ञयो हो यज्ञानम तज्ज्ञानम मतम मम। क्षेत्र क्या है? मूल में जो लक्षण 13वें अध्याय में पड़ा हुआ है वो है इदम, बस। और मूल में जो लक्षण है क्षेत्रज्ञ का, वेत्ति, एतद् यो वेत्ति तम प्राहुः क्षेत्रज्ञः इति तद्विदः, तद्विदः प्राहुः, जो तत् को जानने वाले, माने उस क्षेत्रज्ञ के मर्म को, क्षेत्रज्ञ के याथात्म को जो जानने वाले महापुरुष हैं, उन लोगों ने ये निश्चित कर दिया है कि क्षेत्रज्ञ कौन है। वही है जिसको ये समूचा का समूचा दृश्य मालूम पड़ता है। सो यो वेत्ता स क्षेत्रज्ञ, क्या नियम बना? यो वेत्ता, यो दृष्टा, यो जानाति, यो वेत्ति, ये लक्षण बन गया स क्षेत्रज्ञ। अब इतना जो ज्ञान है वो पूरा नहीं है। भगवान ने दूसरे श्लोक में कहा जिसको तुम ज्ञाता के रूप में खोज लोगे, लक्षण तो दे दिया, इन लक्षणों के आधार पर जिसको तुम ज्ञाता के रूप में निश्चित करोगे, वेत्ता के रूप में निश्चित करोगे, वह क्षेत्रज्ञ वास्तव में मैं हूं। यहां तक पहुंचो, क्षेत्रज्ञम चापि माम विद्धि। विद्धि शब्द का अभिप्राय क्या निकल रहा है? मानो परमात्मा आवाहन कर रहे हैं, ओ साधक प्लीज कम टू रियलाइज दिस। क्षेत्रज्ञम वेत्ता, इतना ही जानना पर्याप्त नहीं है। ये पहला लक्षण है। ये क्या है? ये द्वार है। यहां से खोज हम आरंभ कर सकते हैं, इस रास्ते पे चल सकते हैं। जैसे आप लोगों ने केनोपनिषद भाष्य में पढ़ा, प्रत्ययाः बौद्धाः प्रत्ययाः विषयाः भवन्ति यस्य सह आत्मा। यहां कहा गया क्षेत्रज्ञ, लेकिन नहीं, वो द्वार है। आपने पढ़ा होगा वहां वो शब्द क्या है, उपलब्धि द्वार है वो। ये तो साधक के खोजने का एक सूत्र है। पूरी खोज कब पूरी होगी? जब ये निर्णय प्राप्त हो जाए कि यह जो ज्ञाता है वो वृत्ति प्रकाशित हो रही है, इसलिए इसको ज्ञाता बोलते हैं, लेकिन वास्तव में ज्ञान क्रिया इसमें नहीं है। ये क्या है? ये बस ज्ञान स्वरूप है। कल के भाष्य में हम लोगों ने ये पढ़ा, विज्ञान स्वरूपस्य
अविक्रियस्य, यह निर्णय करो। हमारा जो शोधन है, हमारा जो अनुसंधान है, वो ज्ञाता को देखते हुए चले वो ठीक है, लेकिन ज्ञाता में अनुसंधान पूरा हो जाए ये ठीक नहीं है। ठीक है, ज्ञाता चिन्मय तत्व है, क्षेत्र और क्षेत्र के सभी धर्मों से निर्लिप्त है, और इतना ही नहीं केवल वही है क्षेत्र की वास्तव में कोई सत्ता नहीं है, क्योंकि केवल असंगता को जानना सांख्य दर्शन है, और असंगता के साथ अद्वितीयता को जानना ये वेदांत दर्शन है। अद्वैत द्वितीयम नास्ति, दूसरे की सत्ता कैसी है, द्वितीय चंद्रवत, अब तो बैठ जाना चाहिए, दूसरे की सत्ता द्वितीय चंद्रवत है, बस ये वेदांत दर्शन है। माम विद्धि, केवल एक क्षेत्रज्ञ है, वही प्रत्यक होने से आत्मा है, वही परम होने से परम आत्मा है, बस वही दृष्टा है, वही व्यावहारिक धरातल पर ज्ञाता के रूप में उपलब्ध होता है, वही नेत्रोपाधिक होकर के दृष्टा के रूप में उपलब्ध होता है, वही श्रोत्र उपाधि से उपहित होकर श्रोता के रूप में उपलब्ध हो रहा है। ये देखो अभी अभी अपरोक्ष है वो, मन की उपाधि लेकर के ममता के रूप में उपलब्ध होता है। सो प्रवेश श्रुति का अर्थ ही वेदांत में हुआ कि जो दृष्टा श्रोता ममता के रूप में हृदय गुहा में उपलब्धमान है, वही उसका प्रवेश है, वो प्रवेश का एक तरह से प्रमाण है। ये बताना चाहती है श्रुति कि जो यहाँ आकर के भेड़ बना हुआ है, वो असली में कौन है, वो तो सो कामयता वही है जिसने कामना करके सृष्टि बनाई, वो इस समय बेचारा इस भेड़िया दशान में कार्यकरण संघात में आके बैठ के पश्यति श्रृणोति मनुते जानाति एवं विद्धि, ये ज्ञान है। मूल लक्षण बस इतना है, अधिकारी हो तो ये दो लक्षण लेकर के साधना बन जाती है, इदम वेत्ति। अब क्या बोलते हैं कि लाओ इसका विस्तार करूंगा। आप जो हमने एक श्लोक में क्षेत्र की व्याख्या की थी, बल्कि आधी पंक्ति में ऊपर, इदम शरीरम कौन्तेय क्षेत्रम, ये आधी पंक्ति ऊपर की थी, तो बोले इस विषय में थोड़ा और बता दें कि इस क्षेत्र के दायरे में, इस क्षेत्र की परिधि में मोटे मोटे कौन लोग आते हैं।
तो ये प्रतिज्ञा वाक्य है। तीसरा क्या हुआ, प्रतिज्ञा वाक्य है। तत्क्षेत्रम, तत्क्षेत्रम माने जिसका मैंने उल्लेख किया था पहले श्लोक की पहली पंक्ति में, वो परामर्श कराते हैं। परामर्श माने हाँ स्मृति। मैं पहले बोल चुके हैं सलाह, इसलिए फिर से पूछना जरूरी था। परामृशति, तो पूर्व का स्मरण कराती है, कराते हैं भगवान। तत् इदम, जिसको हमने कहा था तत् क्षेत्रम, वह जो क्षेत्र है अर्जुन, यादृच्च, सुनो उसके बारे में। तत्क्षेत्रम यच्च, यादृच्च, दो यद्विकारी, तीन यद यतश्च, चार, चार बात बस हो गया। यच्च पहले भी आया, यच्च बाद में भी आया। तत्क्षेत्रम यच्च और अंत में भी आया यत, यच्च। यत यत दो बार आ चुका। सावधान रहो, प्रेम करो, भगवान की वाणी है, भक्ति रखो। कि ये जो यहाँ च भी आया है वो भगवान के मुंह से निकला है, वो लापरवाही से नहीं पढ़ना गीता को, थोड़ा आधा सोते आधा जागते नहीं, ये भी भक्ति है। भगवान के श्लोकों को भक्ति पूर्वक पढ़ना सुनना ये भी भक्ति है, हमारे प्रभु की वाणी है। क्या बोलते हैं, इसी तरह से अब आपका मालूम नहीं, भगवान भाष्यकार के एक एक शब्द हैं हमारे लिए भक्ति के फूल ही हैं। जब हम पढ़ते हैं तो वो भगवान शंकर सीधे, हमने कहा भाई उनसे बात करने का मौका नहीं मिला, लेकिन कुछ चीज़ें लिख गए तो कम से कम पढ़ने का मौका मिलता है। हमारे बहुत से ऐसे आचार्य हैं, जो परम पूजनीय होंगे, लेकिन न उनको सुनने का हमको मौका मिला, न उन्होंने कुछ लिखा। तो कुछ तो है ना हमारे पास, भक्ति भाव होना चाहिए। तत्क्षेत्रम यच्च यादृच्च यद्विकारी यतश्च यत्, वह क्षेत्र जो है जैसा है, यादृक, यादृक माने जैसा है, यद्विकारी जिन विकारों वाला है, यतश्च और उससे जो कार्य उत्पन्न हुए, जो है जैसा है जिन विकारों वाला है और हाँ उससे जो कार्य उत्पन्न हुआ, वो सब का सब मैं तुमको बताऊंगा। तो ये प्रतिज्ञा में चार बातें कही। सचयो यत् प्रभावश्च, और देखो क्षेत्रज्ञ के बारे में भी प्रतिज्ञा की। क्षेत्रज्ञ का यहां ग्रहण कैसे करोगे, हैं? नहीं, ठीक है। स, स पुल्लिंग है, पूर्व में क्षेत्रज्ञ पुल्लिंग है। कैसे बोला स, समझ के कि ऐसे ही? वहां लिखा एवं यो वेत, एतद यो वेत्ति, यो शब्द क्या है, पुल्लिंग है। क्षेत्रज्ञ इति तद्विदः, ये मिलाना चाहिए। थोड़ा सा शास्त्र को हृदयंगम करने का अभ्यास करना चाहिए। सचयो यत् प्रभावश्च, स नहीं, जैसे एव एतद् यो वेत्ति तं प्राहु क्षेत्रज्ञः, उसमें विसर्ग छिपा हुआ है। क्षेत्रज्ञः इति
तद्विदा। अब बोलते हैं भगवान, सच मया निर्दिष्टम क्षेत्रज्ञ सच यत् प्रभावश्च, वह जो परमात्मा है जिसको हमने क्षेत्रज्ञ कहा था, उसका जो प्रभाव है, भाष्यकार ने लिखा उसमें प्रभाव तो अपने आप कुछ होता नहीं, अद्वितीय चेतन में, निर्विकार चेतन में, निस्संग चेतन में प्रभाव कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। प्रभाव तो द्वैत में है, क्या प्रभाव तो एक विक्रिया है, प्रभाव में तो नानात्व आता है, तो प्रभाव को लेकर के मस्त होने की जरूरत नहीं है। भाष्यकार क्या बोलते हैं, सचयो यत् प्रभावश्च, ये प्रभावाः उपाधिकृताः शक्तयः। ये देखो कैसे बढ़िया बात कही, परमात्मा में जो प्रभाव उत्पन्न होता है वो सब का सब औपाधिक है, होता है, ये बात सही है। उपाधि की अपेक्षा से परमात्मा में प्रभाव की, बोलो हैं, प्रभाव की उपलब्धि होती है, उपलब्धा को, परमात्मा प्रभाव युक्त नहीं होता बल्कि उपलब्धा को, ये बातें ध्यान में रखना। मैंने शुरू में बात कही थी उपाधि किसके साथ, उपलब्धा के साथ, हाँ। तो परमात्मा का कुछ प्रभाव है, कुछ शक्तियां हैं, वो शक्ति युक्त होकर के उपलब्ध होता है, नाना प्रकार के प्रभाव उसमें उपलब्ध होते हैं। वो तो कर्ता बन सकता है, महाकर्ता बन सकता है, दयालु बन सकता है, अनुग्राहक हो सकता है, जगन निवास हो सकता है, गति हो सकता है, भर्ता हो सकता है, प्रभु हो सकता है, निवास, गतिर भर्ता प्रभु साक्षी निवास, प्रभव प्रलय स्थानम निधानम, ये हो सकता है, उसमें क्या दिक्कत है। लेकिन ध्यान रखना उपाधिकृता, बस ये एक शब्द भाष्यकार ने दे दिया ना आपको, बस उससे जो यथार्थ है वो साफ रहा। ये नहीं कि चेतन में कोई प्रभाव आता है, चेतन में प्रभाव आएगा तो चेतन ही विकारी हो जाएगा। बोलते हैं ये प्रभावाः उपाधिकृताः शक्तयः यस्य स यत् प्रभावश्च, परमात्मा जिस महिमा वाला है, परमात्मा उपाधियों के संदर्भ में जिन जिन प्रभावों वाला है, अर्जुन मैं तुमको बताऊंगा। सचयो यत् प्रभावश्च तत् शृणु, वो सुनो, और लड़ाई का समय है इसलिए समासेन में शृणु, ये लड़ाई का समय है, मैं बहुत विस्तार इसका नहीं कर सकता, इसलिए हे अर्जुन समासेन में शृणु, दो ही बात सुनाऊंगा, तत्क्षेत्रम शृणु, सच यो यत् प्रभावश्च तत् शृणु, और मेरे कहने के पीछे प्रमाण कौन है। देखो अब ये प्रमाण वाक्य चौथा, भाष्यकार लिखते हैं स्तौति, स्तौति का मतलब जो कहा जा रहा है उसको कहने वाले लोग बहुत बड़े बड़े हैं। देखो जब बड़े लोग किसी की बात करते हैं तो ये भी एक प्रकार की
प्रशंसा होती है, है ना। लोग बड़े लोगों की चर्चा का जो विषय बना वो चीज वो विषय भी बड़ा कहलाता है, ये उसकी स्तुति है। तो बोलते हैं ऋषि भी ही, अब आप तो प्रमाण विभाग से समझना इसको, ऋषि भी ही बहुधा गीतम। ऋषि शब्द से भाष्यकार ने वशिष्ठादि का नाम लिया है, माने ऋषि कोटि के जो लोग हैं उन्होंने क्षेत्र के विषय में बहुत तरह से गाया है, बहुत तरह से विवरण किया है, और क्षेत्रज्ञ के बारे में भी उनका बहुत विस्तार है, उन्होंने विस्तार किया। ऋषि भी गीतम, कथम गीतम, बहुधा गीतम, ऋषियों ने बहुत प्रकार से माने विस्तार किया, विवरण किया, नए नए आयाम दिए। अनेक ऋषियों ने अनेक तरीके से इस क्षेत्र को अपनी व्याख्या का विषय बनाया। ये भागवती पढ़ोगे तो इस क्षेत्र के बारे में आनंद आ जाता है, इतना विस्तार हो जाता है। तृतीय स्कंद में पढ़ो आप, विदुर जी शिष्य हैं वहां पर, गुरु मैत्रेय ऋषि हैं, बहुत विस्तृत है, बढ़िया चीज है। भागवत में कम से कम 4-5 बार इस तरह का प्रकरण आया, जहां हमारी देवहूति माता कपिल भगवान से प्रश्न करती है वहां फिर से एक प्रकरण, जहां नारद जी ब्रह्मा जी से प्रश्न करते हैं वहां फिर से एक विस्तार। तो ऋषिभिर बहुधा गीतम, छंदोभिर विविधहि पृथक। अब ये वेद प्रमाण, छंद माने भाष्यकार लिखते हैं ऋगादीनी, छंदोभिहि छंदांसी ऋगादीनी, ऋगादीनी माने हाँ ऋग्वेद माने चारों वेद समझ लेना। तो वेद प्रमाण है अर्जुन, ऋषि प्रमाण है इस विषय में, वेद प्रमाण है, और ब्रह्मसूत्र पदैश्चैव, इसमें क्रिया क्या है, बहुधा गीतम, ये अनुवर्तन हो रहा है। ऋषिभिर बहुधा गीतम, छंदोभिर बहुधा गीतम, विविधाई ही पृथक बहुधा गीतम, वो गीतम शब्द लेके रखना आप, ब्रह्म सूत्र पदैश्च गीतम, हाँ बहुधा गीतम, और हेतु मद्भिर विनिश्चितई ही ब्रह्म सूत्र पदै ही बहुधा गीतम, ये ऐसे बनेगा। हेतु मद्भिर विनिश्चितई ही ब्रह्म सूत्र पदै ही ब्रह्म सूत्र पदै ही बहुधा गीतम। अच्छा देखो लिखते हैं, तो ये सारे प्रमाण है, इसमें हेतु भी, हेतु जो श्रुति के अनुकूल अंश में है वो भी प्रमाण है, जो ब्रह्म सूचक वाक्य हैं वो प्रमाण है, जो वेद है वो प्रमाण है, और जो ऋषि है वो प्रमाण है। हमने पहले दिन ये बात कही थी कि ऋषि का उल्लेख करने से ऐसा लगता है कि व्यक्ति भी प्रमाण है, नहीं तो व्यक्ति तो प्रमाण नहीं होना चाहिए, हैं? हाँ आप तो वाक्य है, बल्कि ये कहना चाहिए कि युग है नहीं, अनुभूति जब हम कहते हैं युक्ति चाहिए, श्रुति चाहिए और अनुभूति चाहिए, तो अनुभूति कहाँ से आएगी, महापुरुष के वाक्य से आएगी। वेदांत सार में आप लोगों ने अनुभूति के बारे में पढ़ा कि बहुसंख्या में लोग बोलते हैं अहम जीवोस्मि, लेकिन एक महापुरुष कहता है अहम ब्रह्मास्मि, तो किसकी अनुभूति प्रबल है, ये देखो महापुरुष की,
है। तो अनुभूति भी प्रमाण कोटि में आती है अगर वो अनुभव करने वाला ऋषि हो, आप्त वचन हो। सो श्रुति है, युक्ति है, अनुभूति है और ब्रह्म सूचक पद हैं। ब्रह्म सूत्र की एक थोड़ी सी व्याख्या भाष्यकार ने करी, क्योंकि पद शब्द आया है इसमें, तो बात करते हैं ब्रह्मण सूचकानी वाक्यानि। असल में तो ब्रह्म को सूचित करने वाले वाक्य हैं, उनको पद क्यों कहा गया ये तो जानना चाहिए। हम बोलते हैं, देखो अर्थ देखो, पद्यते तई ही माने उन ब्रह्म सूचक वाक्यों को थाम करके, उन ब्रह्म सूचक वाक्यों के सहारे साधक ब्रह्म में प्रवेश करता है, ब्रह्म तक चलता है। ब्रह्म सूत्राणी तई ही पद्यते, ये देखो कैसी व्याख्या है, तई ही पद्यते गम्यते ज्ञायते ब्रह्म इति तानी पदानी उच्यन्ते। सो वाक्य ही क्या बोले जाते हैं, हैं? वाक्य ही पद कहे जाते हैं। विश्वास होना चाहिए, समझ होनी चाहिए, वाक्य ही पद कहे जा रहे हैं ये बहुत उल्टी बात है। पदों का समूह वाक्य कहलाता है, लेकिन यहां कहा जा रहा है जो वाक्य है वो पद है, क्योंकि उन वाक्यों के द्वारा कोई साधक वहां पहुंचता है। बस इतने ब्रह्म सूत्र पदैश्चैव। अच्छा देखो, जो लोग अर्थ इसका करते हैं ब्रह्म सूत्र, उनके लिए भी समस्या है, क्योंकि ब्रह्म सूत्र पद कैसे हुआ। मैंने कई लोग ब्रह्म सूत्र कर देते हैं अर्थ इसका, लेकिन ब्रह्म सूत्र तो सूत्र ही है, पद तो नहीं है। भगवान क्या लिखते हैं यहां पर, ब्रह्म सूत्र पदैश्चैव, यही अर्थ समीचीन है। ब्रह्म सूचक वाक्य ऋषि, और वो वाक्य कैसे हैं ब्रह्म सूचक वाक्य, हेतु मद्भिर विनिश्चित ही, युक्ति युक्त हैं। हेतु मत मने वो वाक्य युक्ति युक्त हैं, लॉजिकल हैं और संशय उत्पादक नहीं हैं, बल्कि बोध उत्पादक हैं। बहुत सुंदर भाष्यकार ने अर्थ किया, न संशय रूप ही बल्कि निश्चित प्रत्ययोत्पादक ही अर्थ है। ऐसे वाक्य ब्रह्म सूत्र के पद कहे जाएंगे जो युक्ति युक्त हैं और जो संशय रहित प्रत्यय के उत्पादक हों। बस तो उन वाक्यों में बहुधा गीतम, ऋषियों ने गाया, वेदों ने गाया, ब्रह्म सूचक वाक्यों में यह गीत गाया गया। अर्जुन वो मैं सुनाता हूं तुमको, दो विषय हैं, क्या क्या हैं। सातवें अध्याय का विषय भगवान फिर से दोहराते हैं। सातवें अध्याय में श्लोक क्या था, अष्टधा प्रकृति, हाँ हाँ, अहंकार इतियम में भिन्ना प्रकृति रष्टधा, ये वही यहाँ पर है, थोड़ा फर्क करके पहली पंक्ति वही है। महाभूतानि अहंकारः बुद्धिः अव्यक्तम एवच, ये सूक्ष्म अष्टधा प्रकृति पहली पंक्ति में आई। महाभूतानि पांच कौन से, तन्मात्रा ध्यान रखना, ये सूक्ष्म पंच महाभूत है। महाभूतानि, वहां भी अगर आपको याद हो तो सातवें अध्याय में भी भूमिरापो नलो वायु खम शब्द का अर्थ भाष्यकार ने क्या किया था, वो तो भूल गया आप, तन्मात्राणि, एकदम सूक्ष्म पंच महाभूत। महाभूतानि अहंकारः,
सॉरी भूमि रापो नलो वायु खम मन, मन शब्द का अर्थ क्या किया था? अहंकार। हाँ, खम मनो बुद्धि रेव च। तो मन का अर्थ अहंकार किया, बुद्धि का अर्थ है अव्यक्त, अव्यक्त किया। पढ़ो, याद हो तो बहुत बढ़िया, जल्दी से लेकिन पढ़ना पड़ेगा। सातवां अध्याय कौन सा श्लोक? चार नंबर श्लोक। एकांत पढ़े, अवध पढ़े। आराम से, आराम से। मनस है, ये देखो मन का अर्थ है यहाँ पर अहंकार। मानव सावधान है, ये महत्त्व। हाँ, व्यक्त कर। हाँ, राइट। अहंकार शब्द का अर्थ अव्यक्त है, बुद्धि शब्द का अर्थ महत्त्व है। यू आर राइट। सो अहंकार इति यम में, इसमें एक वाक्य भूल गया, पांचों को सूक्ष्म कहा गया। उसके पहले देखो, तन मात्र, ये तो जिस तरह से वहां अष्टधा को माने ये जो पांचों महाभूत हैं उनको सूक्ष्म कहा गया है, वही यहां पर लिया गया। महाभूतानि अहंकारः बुद्धि अव्यक्तमेव च, कितने हुए? आठ। इंद्रियाणि दश, कितने हुए? अठारह। एकम च, सॉरी सोलह हुए कि अठारह हुए? पक्का अठारह हुए। आठ प्रकृति, दस इंद्रियां, अठारह एकम मनः, उन्नीस। एकम शब्द का अर्थ यहां क्या है? मनः। पंच चेन्द्रिय गोचराः, और पांच विषय हुए शब्द स्पर्श रूप रस गंध आदि। यही सांख्य दर्शन में चौबीस तत्वों के नाम से प्रसिद्ध है। अंतिम पंक्ति देखो भाष्यकार की, तानि एतानि सांख्याः चतुर्विंशति तत्वानि आचक्षते। ये क्षेत्र का विस्तार है। यादृक् च यद्विकारी च, ये जो प्रतिज्ञा थी वो एक श्लोक में सुना दिया उन्होंने। अव्यक्त से शुरू हुई महत्तत्व, अहंकार, पंच सूक्ष्म पंच महाभूत, उस सूक्ष्म पंच महाभूत से ग्यारह सूक्ष्म करणों की अभिव्यक्ति, ग्यारह, और फिर उन्हीं सूक्ष्म पंच महाभूतों में पंजीकरण होके स्थूल पंच महाभूत। इसमें भाष्यकार ने जो माने एक दो ऐसी रोचक बातें कहीं, क्या बोलते हैं, अव्यक्त शब्द का अर्थ देखना यहां पर विशेष कर दिया। अव्यक्तम नव्यक्तम अव्यक्तम अव्याकृतम, क्या है वो? ईश्वर शक्ति ही, ये किया अर्थ। तो माया को भाष्यकार ने यहां पर अव्यक्त शब्द से पुकारा है। ईश्वर शक्ति ही, मम माया दुरत्यया इति उक्तम। ये तो त्रिगुणात्मिका जो माया है वह अव्यक्त है। उसमें विक्षोभ हुआ तो महत्तत्व पहला विकार आया, क्योंकि यद विकारी भी बताना है ना, पहला विकार आया। फिर उसमें परिणाम हुआ तो अहंकार, ये दूसरा विकार आया। फिर उसमें परिणाम आया तो सूक्ष्म पंच महाभूत, ये तीसरा विकार आया।
फिर उस सूक्ष्म पंच महाभूत में 11 करण समुदाय की उत्पत्ति अने 10 और एकम इंद्रिय ये विकार आया, और फिर उसी सूक्ष्म पंच महाभूत में परिणमन प्रक्रिया में पंचीकरण हुआ और फिर स्थूल पंच महाभूत की उपस्थिति हो गई। एक दृष्टि में ये क्षेत्र का परिमाण हो गया, क्षेत्र की परिधि हो गई। समूचा स्थूल जगत मिला के देखो अपने पर, समूचा स्थूल प्रपंच, फिर उस प्रपंच को ग्रहण करने वाली और कर्म करने वाली इंद्रियां भीतर चले आए भगवान, फिर मन, फिर इन सब का कारण सूक्ष्म पंच महाभूत, उसकी ओर ध्यान जाना चाहिए, और फिर उनका कारण अहंकार, समष्टि अहंकार, आप वाला हमारा वाला नहीं, फिर उसका कारण महत्तत्व अथवा ब्रह्मा जी अथवा प्रजापति हिरण्यगर्भ जो भी शब्द कहें, और फिर उसके पीछे साम्यावस्था में पड़ी हुई त्रिगुणात्मिका माया। अने स्थूल अभिव्यक्ति से लेकर के अव्यक्त तक की जो परिधि है वो क्या है? क्षेत्रम। इसमें विकार की क्या प्रक्रिया है ध्यान रखना, क्योंकि इसका ज्ञान ही ज्ञान है, ठीक है ना। तो इसका पूरी प्रक्रिया जितनी अधिक साधक को मालूम हो उतना ही उसके लिए लाभकारी, घोंट डाले उसको। जहां जहां प्रक्रिया में उसको कोई युक्ति विरोध दिखाई दे उसका समाधान उसको कर लेना चाहिए। ठीक हो गया। पंचचेंद्रिय गोचरा, अब क्या हुआ? अब ये तो क्षेत्र हुआ, अब इस क्षेत्र में जब व्यवहार होता है आपस में, ठीक है, जब इंद्रियों ने विषय को ग्रहण किया, 10 इंद्रियां भी हैं और 5 विषय भी हैं, दोनों क्षेत्र हैं, लेकिन दोनों का फिर परस्पर व्यवहार होता है, इंटरैक्शन होता है, बुद्धि भी है, मन भी है, माने अंतःकरण भी है, इंद्रियां भी हैं और शरीर भी है। शरीर स्थूल पंचभूत हो गया और करण समुदाय, सूक्ष्म तो पंचभूत नहीं बोलना, सूक्ष्म करण समुदाय हो गया। इस करण का शरीर के साथ इंटरैक्शन होता है, केवल विषय के साथ नहीं, शरीर के साथ होता है। कहीं सुख पहुंचता है, कहीं दुख पहुंचता है, किसी तरीके से बैठने से ज्यादा अच्छा लगता है, किसी तरीके से बैठने से थोड़ा तकलीफ होती है। तो ये क्या है? ये तकलीफ और अच्छा लगना क्या है? देखो, ये इंटरैक्शन का परिणाम है। किसके किसके बीच में इंटरैक्शन हो रहा है? क्षेत्र का क्षेत्र के साथ। ये तो समस्या है, क्योंकि अंतःकरण और इंद्रियां ये भी क्षेत्र हैं और शरीर ये भी क्षेत्र है। फिर जब मैं व्यवहार करता हूं, जिसको मैं बोल रहा हूं, वो समाज के साथ इंटरेक्शन करता हूं, समाज क्या है? क्षेत्र है। तो फिर कुछ पैदा होता है, कभी मान की अनुभूति, कभी अपमान की अनुभूति, कभी खुशी, कभी गम, कभी कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ। तो ये भी क्षेत्र है, लेकिन ये क्षेत्र कैसा है? समूचे क्षेत्र के आपसी व्यवहार का परिणाम है। ये परिणाम कहां उदित हो रहा है? अंतःकरण में। अंतःकरण क्षेत्र है, लेकिन क्षेत्र में भी एक नाम देना पड़ेगा आपको। कहां कहां प्रकट हो रहा है परिणाम?
अंतःकरण में मान की अनुभूति, अंतःकरण में अपमान की अनुभूति, अंत ये। तो इसका अभिप्राय ये हुआ कि क्षेत्र के परस्पर व्यवहार से जो प्रकट होने वाला परिणाम है वह परिणाम अंतःकरण की भूमि पर ही प्रकट होता है। वह अंतःकरण का एक तरह से धर्म है। क्या धर्म बना अंतःकरण का? परस्पर व्यवहार के परिणाम को प्रकट करना। दो व्यक्तियों के बीच में बातचीत हुई, बातचीत सुखद रही, तो वह जो सुख परिणाम प्रकट होगा वो वाणी में प्रकट नहीं होगा, वो वाणी का धर्म नहीं है। वो कहां प्रकट होगा? अंतःकरण में। सो अब उसका उल्लेख है, ये परिणाम का उल्लेख है। लेकिन ध्यान रखना, परिणाम किसका? क्षेत्र के, क्षेत्र का, क्षेत्र के साथ व्यवहार का परिणाम। क्या बोलते हैं? इच्छा, एक परिणाम ये। अब वैसे तो परिणाम जो है अनंत होंगे हैं, लेकिन भगवान जिन शब्दों को चुनते हैं बोलने के लिए, वो देखो, इच्छा द्वेष, ये दो श्रेणी तो पहले पकड़ी उन्होंने, और इन्हीं दो श्रेणियों को फिर दूसरे शब्दों में कहा सुखम दुखम। माने अनंत भी कह सकते हो कि अनंत परिणाम होता है, और ये भी कह सकते हो कि दो ही परिणाम होता है। दुनिया के साथ मैं जब भी व्यवहार करता हूं तो सारे व्यवहार का अंतिम परिणाम या तो सुख या तो दुख। बस व्यवहार का पर्यवसान केवल दो वृत्तियों में हो जाता है। इतनी बड़ी दुनिया है, इतना हम व्यवहार करते हैं, और फल जो है ये दो ही लगते हैं इस बगीचे में, सुख वृत्ति दुख वृत्ति। जिससे सुख मिला हुआ है वही चीज दूसरी बार देखने पर जो वृत्ति उठती है, हाँ, उसका नाम है इच्छा। ये देखो, जिससे दुख मिला है उसी व्यक्ति या उसी चीज को देखने पर जो वृत्ति उठती है उसका नाम है द्वेष। ये पहले अनुभव हुआ सुख का और दुख का, वो संस्कार में पड़े रहे, फिर जब वो चीज दिखाई देती है तब ये दो वृत्तियां जन्म लेती हैं, इच्छा द्वेष, इच्छा द्वेष। ये प्रथम वृत्ति नहीं है, यहां श्लोक में प्रथम शब्द आया है, लेकिन प्रथम वृत्ति क्या है? सुख अथवा दुख, वो मूल में है। जिस विषय से न सुख हुआ हो न दुख हुआ हो वो सामने भी आ जाए, हाँ, तो न इच्छा होगा न द्वेष होगा। तो मूल में गया सुख और दुख, फिर उससे दो वृत्तियों का जन्म हुआ, इच्छा और द्वेष। अब देखो, इसका आपको मनन करना पड़ेगा। इच्छा प्रवृत्ति कराएगी, द्वेष निवृत्ति कराएगी। जिस चीज की इच्छा हो गई उधर आदमी चल पड़ा, जिस चीज से द्वेष हो गया उससे दूर होटा हटा। दोनों कर्म हैं, हटने का भी एक कर्म है और पाने के लिए जो प्रवृत्ति है वो भी एक तरह का कर्म है। अब उस इच्छा में अगर इतना बल हो कि आपको पूरा करने के लिए अधर्म करवा ले तो अधर्म की उत्पत्ति भी हो गई, और अगर वो इच्छा निर्बल है
तो आप भले मने पूरा करो लेकिन धर्म पूर्वक करो तो धर्म की उत्पत्ति हो गई। इसी तरह से जो द्वेष्य है उससे निवृत्ति की तीव्र आकांक्षा हो जाए यदि, तो कई बार आदमी अधर्म से भी उसको दूर करता है अथवा धर्म से दूर करता है। कुल मिला करके इच्छा, पहले सुख दुख, फिर इच्छा द्वेष, इच्छा द्वेष से जो चीज पैदा हुई उसको एक शब्द में बोल सकते हो क्या? कर्म। कर्म में दो विभाग है, धर्म और अधर्म। इच्छा द्वेष सुखम दुखम, ये कर्म दो शब्द और आगे पड़े हैं। इस कर्म से फिर शरीर बना, इस शरीर में जीव का निवास हुआ और एक नियत समय तक के लिए निवास हुआ, और यह जो जीव की उपस्थिति है शरीर में, ये निरंतर बनी रहती है जब तक उम्र न जाए। माने सुसुप्ति में भी, मूर्छा में भी जीव किसी न किसी, चाहे सक्रिय होकर के, चाहे थोड़ा निष्क्रिय होकर के, बेहोश होकर के वहां रहता है। उसकी उपस्थिति का प्रमाण यह है कि जब वो सुसुप्ति, समाधि अथवा मूर्छा में हो तब भी केश बढ़ते हैं, धड़कन चलती है, श्वास चलती है। यह जो शरीर में जीवन क्रिया चल रही है उसका हेतु कौन? तो भगवान बोलते हैं संघात चेतना। कल करेंगे इसका विवरण, लेकिन आज ये सुन लो कि संघात चेतना की भूमिका क्या है। संघातस चेतना, ये कर्म का परिणाम भी है और नहीं, और कर्म का साधन भी है। जीवन ही न रहे तो फिर आप कर्म क्या करोगे? तो जिसको आप जीवन बोलते हो यह वही है संघात चेतना। जब हम कहते हैं अभी इस शरीर में जीवन है, माने क्या? संघात चेतना है, चेतना नहीं बोलना, संघात चेतना है। तो ये वही है संघात चेतना। ये कर्म का परिणाम भी है, कर्म का आगे चल के साधन भी है। दो बात हो गई। और अंतिम है कर्म के ही संबंध में कि किसी लक्ष्य को लेकर के जब हम कर्म आरंभ करते हैं तो संभव है किसी समय पर मन और इंद्रियां दोनों थक जाएं पूरी तरह से। उस समय कर्म पूरा होने तक मन और इंद्रियों को चलाए रखने वाला जो वृत्ति है उसका नाम है धृति। ये देखो, ये धृति का अभाव अगर है किसी में या न्यूनता है तो वो कर्म को पूरा करने में बड़ी कठिनाई अनुभव करता है, क्योंकि वो कर्म तभी तक करेगा जब तक मन थका ना हो या इंद्रियां थकी ना हो। जैसे ही थकना शुरू हुई छोड़ भागा। जो धृति वाला आदमी है वो मर जाएगा, हाँ, वो नहीं छोड़ सकता। ये तो देखो कर्म के संबंध में दो बात कही, संघातस चेतना, धृति, ये कर्म के सहायक हैं। और कर्म के प्रवर्तक कौन हुए? इच्छा द्वेष, और वो कहां से आए? सुखम दुखम। एतत् क्षेत्रम सविकारम उदाहृतम, यह क्षेत्र है परिणाम सहित, इसको हमने कह दिया, ऐसा भगवान बोलते हैं। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते।
गच्छते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ॐ